नमस्ते, मेरा नाम प्रियंका है। आपका नाम बताइए। जूही श्रीवास्तव। आपको क्या परेशानी थी? मुझे खांसी आ रही थी। फिर आपको कहाँ से इलाज कहाँ करवाया मैंने आपने? बहुत सारा इलाज कराया, बहुत जगहों से आराम नहीं मिला। फिर मैंने यहाँ होम्योपैथिक दवा कराई डॉक्टर मनु साहब से, उससे आराम मिला। मतलब हमको 2019-20 में बिल्कुल आराम नहीं था। 2 साल से एकदम परेशान थे खांसी। जी। उसके बाद में यहाँ पे दवा कराई, इनको दिखाया डॉक्टर साहब को, उसके बाद से मुझे बहुत आराम मिल गया। मतलब 2 महीने में कम्प्लीटली एकदम सही हो गई। होम्योपैथिक इलाज करवाया आपने, उसी से आराम लगा आपको? उसी से मतलब एकदम सही हो गया। आराम नहीं, एकदम सही हो गया, जड़ से खत्म हो गया। अच्छा, अब आपको कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। हम तो कह रहे हैं कि मतलब जिसको भी कम्प्लीटली चाहिए कि एकदम जड़ से खत्म हो जाए, वो तो होम्योपैथी ही दवा कराए। और सर डॉक्टर साहब तो ही कराए, मनु साहब। थैंक यू।